फील्ड खोल दी लेकिन लिया के तो भैया हम वहां पे नहीं जाते हर साल से बदल और तो बहुत बिल वाला तार फील्ड बाटे लंबा चौड़ा एमो हल्दी का कटला से पूंजी निकली हो यहाँ में ये हवा हमारे तरह निकल गई दिक्कत वो गाड़ी लेके चला यार 30 लाख पूंजी लगा में एक बार जोत हो जोर में होने का 30 लाख रुपया बस कितना में फिर से गाड़ी क्या के बाद उनको दिए रात में ये से जैसे हम पानी ये तो कुछ नहीं जाते आई हार्वेस्टर वाला के देखी चलाई लेके सब ले ली ये भी बनानी नहीं करी ये ले तो गई ये देख लेकिन जाला के बाद कुछ पावत ना हो अपना पैसा लगाए तो काटते वाला नहीं देखो जमीन बेच के डाला बेच के डाला लेकिन बताओ सही तो लिखा था ही और हार्वेस्टर जमीन बेचना है कमाई से अपन साल भर का पाकी खर्चा चला आगे खर्चा हार्वेस्टर वाला कमाई से हार्वेस्टर में हो जाए कौन को ना बराबर में ये हाल है डाला कहीं से देख